Hello everyone and welcome back with another video. Okay, that is pollution and its types. Now this is the topic of ICSE class 9th geography. Okay, so today we are going to see pollution. Okay, pollution and its types means kinds of pollution. How many kinds of pollution? Okay, so yeah, let's get started. But before that, if you love my video, then don't forget to give it a big thumbs up, subscribe my channel and press the bell icon if you didn't do it yet. Okay, so yeah, let's move on to the video. Okay, so the topic is types of pollution, isn't it? So before the pollution, what is pollution? Okay, so the presence of any harmful or any poisonous substance into the environment, that is your pollution. Okay, pollution is the introduction of any harmful or toxic substance into the environment. Okay, the mixing of any toxic material, any toxic stuff in the environment is known as pollution. Okay, pollution refers to any unfavorable accretion or of our surrounding. Okay, any unfavorable means which is not in our favor, undesirable change. The undesirable change in the environment is known as pollution. Okay, so there are many in numbers of definition of this pollution. Okay, now let's see what is world pollution consists of. So it is consist of it is derived from a Latin word that is pollute. Pollute means to make dirt, to do dirty. Okay, the meaning of pollute is to make dirt or to create mess. Okay, so now what is pollutants? We understood the definition of pollution, isn't it? What is pollution? The undesirable change in the environment, that is pollution. Okay, there are numerous of definition, you can take any one of them. Okay, it is the presence of any harmful and poisonous substance into the environment. The introduction of any harmful and poisonous substance into the environment is known as pollution. Okay, so pollution, the one is the contaminated into the natural environment to make dirty or impure our environment, that is pollution. Means there are many numerous of definition of pollution, you can take any one of them which is you are thinking that it is easy. Okay, now what is pollutants? Okay, now pollutants are the unwanted chemicals and other materials present in the environment which have harmful or poisonous effect on environmental surroundings. These are the some unwanted which we don't want. Okay, some unwanted, undesirable, okay, chemicals and other materials that is present in the environment. Where? In the environment surroundings. Okay, which have harmful or poisonous effect on environmental surroundings, which have harmful and a toxic effect of on the surroundings, on the environment surrounding, that is pollutants. Okay, so and you can also derive in a simple manner that the agent of pollution which are known as pollutants. Okay, the agent of pollution that are pollutants. Okay, which bring the pollution, that is pollutants. Okay, so there are many in numbers of definition of pollution and pollutant as well. Okay, so pollutants also have harmful effect on plants, animals and human health. These are the these pollutants also having some harmful effects in the animals, in the creatures of the world. Okay, so let's understood what are the types of pollution, isn't it? Let's understood types of pollution means how many types of pollutions are there. Okay, so let's understood that. Okay, so on the basis of degradation, okay, on the basis of degradation, they are biodegradable and non-biodegradable pollutants. Okay, biodegradable pollutants are those pollutants who can decompose or microbial actions. Okay, like sewage paper means which can be decomposes, like human body or any animal body, it can be decomposed after some year.
after some couple of time it will decompose, okay, by the microorganism, human body or any animal body. So it is what? It is biodegradable pollutants, okay. And non-biodegradable pollutants which cannot be degraded or decompose, okay. Degraded means it cannot be decompose means eaten up by the microorganism, okay. The body which is eaten up by the microorganism or any other like like animals, okay, that is degradable or that is degradable, okay. Like as I told you, the human body, and which cannot be degradable, which cannot be decomposed, okay, which is not eaten up by the microorganism, that is non-degradable, that is plastic glass. If you keep the if you throw the plastic in the litter, after 50 years if you come back, you can see the plastic as it is, as you threw it, okay, as you threw it you can see the plastic as it is, no change will be there. The color can be changed, okay, the color can be changed, but the that consistency of that stuff, of this material, will not change, okay. So that is degradable and non-degradable change, okay. That is biodegradable and non-biodegradable change, okay. Now on the basis of origin in the environment, that is primary and secondary pollutants. Now what are primary pollutants? Primary pollutants are directly introduced to the environment, such as sulfur dioxide and methane, isn't it? These pollutants are directly emitted into the air from the source, like in a factory, okay, let's take example. In a factory the smoke is coming out, the SO2 or CO2, and is sulfur dioxide or carbon dioxide is coming out. So it is coming directly, isn't it? Pollutants are emitted directly into the air, okay. So that is what? Primary pollutants. And the secondary pollutants are those pollutants are formed when primary pollutants come into contact with the environment. Secondary pollutants are those when primary come in and mix with secondary. ठीक है, कोई भी primary pollutant आया, suppose SO2 आई, sulfur dioxide आया, और किसी भी secondary pollutants के साथ मिल गया, okay? तो क्या होगा? हमारा सेकेंडरी पॉलिटेंस होगा बहुत. जैसे हाइड्रोजन और सल्फर दोनों मिले तो क्या मिलेगा, क्या बन जाएगा? सल्फ्यूरिक एसिड बन जाएगा, ओके. H2+SO4 गिव्स H2SO4, ओके. सो दिस इज व्हाट, दिस विल बी योर सेकेंडरी पॉलिटेंस. मींस वो पॉलिटेंस, ओके, मींस किसी भी, कोई भी प्राइमरी पॉलिटेंस जब किसी भी उसके साथ आता है कॉन्टैक्ट में, किसके एनवायरमेंट के कॉन्टैक्ट में, तब वो सेकेंडरी पॉलिटेंस बन जाता है. ठीक है, सो दिस इज प्राइमरी एंड सेकेंडरी, ओके. नाउ ऑन द बेसिस ऑफ एक्सिस्टेंस इन नेचर, दे आर टू टाइप्स ऑफ, ओके, दैट द फर्स्ट वन इज क्वांटिटिव एंड क्वांटिटेटिव पॉलिटेंस. नाउ क्वांटिटेटिव पॉलिटेंस, दीज पॉलिटेंस ऑल्दो प्रेजेंट इन नेचर मे बिकम हार्मफुल व्हेन द क्वांटिटी इंक्रीज. एग्जांपल कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन. क्वांटिटेटिव पॉलिटेंस वो होते हैं, मतलब ये पहले से प्रेजेंट होते हैं एनवायरमेंट में, पर अगर इनकी क्वांटिटी बढ़ जाए तो ये हार्मफुल हो जाते हैं. ठीक है, अब जैसे कि हमारा कार्बन डाइऑक्साइड है, CO2 है, वो हमें पता है कि हमारे एनवायरमेंट में है, वी नो दैट, बट अगर उस पर वो हमें इफेक्ट नहीं करता है क्योंकि अभी उसकी क्वांटिटी कम है. अब मीन बाइल अगर उसकी क्वांटिटी बढ़ जाए, ओके, तो वो इफेक्ट करेगी हमें, है ना, वो हार्मफुल होगी हमारे लिए. तो ये क्वांटिटी वो होते हैं, जब इनकी क्वांटिटी बढ़ जाती है तब वो इफेक्ट करते हैं. ठीक है, और एक क्वालिटिव होता है. क्वालिटिव पॉलिटेंस वो होते हैं, वो दीज पॉलिटेंस डू नॉट एग्जिस्ट इन द एनवायरनमेंट बट आर इंट्रोड्यूस इनटू द सराउंडिंग एज रिजल्ट ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज. ये एनवायरनमेंट में नहीं होते हैं पर ह्यूमन एक्टिविटीज के थ्रू ये एनवायरनमेंट में पहुंच जाते हैं. ठीक है, मीन्स ये नेचर से नहीं होते, ये मैन मेड करता है, मैन करता है, खुद करता है, ओके. मतलब ये एनवायरनमेंट में नहीं होंगे, सराउंड एनवायरनमेंट में नहीं होंगे हमारे, पर जब कोई मैन कुछ एक्टिविटी करता है कुछ, तो ये आ जाते हैं.
ठीक है, जैसे कि पेस्टिसाइड्स है, केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं, ये डायरेक्टली थोड़ी ना ये एनवायरनमेंट से, ये तो मैन ने बनाए हैं ना खुद, है ना, तो मैन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इट। सो ये होते हैं 3 types के पॉल्यूटेंट्स। सो दीज आर 5 major kinds of पॉल्यूशन। 5 major kinds of पॉल्यूशन कौन कौन से हैं? नेचुरल एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन, सॉइल पॉल्यूशन, नॉइस पॉल्यूशन एंड रेडियो एक्टिव पॉल्यूशंस। ओके, ये होते हैं 5 तरह के पॉल्यूशंस। एयर पॉल्यूशंस एयर के थ्रू जो होता है, मींस एयर में कोई भी डर्ट चली जाती है, ओके, तो वो एयर पॉल्यूशन हो गया। ओके, वाटर वाटर में कोई भी इम्प्योरिटीज मिक्स हो जाती है तो वाटर पॉल्यूशन हो गया। सॉइल में इम्प्योरिटी, व्हेन सॉइल में इम्प्योरिटी मिक्स हो जाती है तो सॉइल पॉल्यूशन हो गया। नॉइज़ में हो जाती है, नॉइज़ में इम्प्योरिटीज़ मिक्स नहीं होती है, नॉइज़ में क्या होता है, एक्सेसिव नॉइज़ हो जाती है जब, तो वो नॉइज़ पॉल्यूशन होता है। नॉइज़ में ऐसा नहीं कि नॉइज़ में इम्प्योरिटी मिक्स होती है। ओके, जब द लेवल ऑफ नॉइज़, व्हेन द लेवल ऑफ नॉइज़ एनहेंसेस, जब उसका लेवल एनहेंस हो जाए, बढ़ जाता है, तो वो नॉइज़ पॉल्यूशन हो जाता है। ओके, अरे ज़्यादा तुम सुनोगे गाने तो इट विल अफेक्ट योर ईयर्स। ओके, एनजाइटी होगी तुम्हें। ओके, इट विल क्रिएट एनजाइटी। नो, बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल में हम डिफरेंस देख लेते हैं। ओके, सो दिस इज मैंडेटरी। ओके, एज इट मार्क हियर अ स्टार, इट्स मीन इट इज मैंडेटरी टू, वी आर गोइंग टू सी डिफरेंस बिटवीन बायोडिग्रेडेबल नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स। ओके, बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स कौन से होते हैं, नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स कौन से होते हैं, ठीक है। सो बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स डिकम्पोज इन टू द सॉयल। बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स सॉयल में डिकम्पोज हो जाते हैं, ठीक है, किसमें, सॉयल में डिकम्पोज हो जाते हैं। ओके, और नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स वो कभी भी, दे नेवर और टेक अ वेरी लॉन्ग टाइम टू डिकम्पोज इन टू द सॉयल, और वो कभी भी ज़्यादा टाइम नहीं लेती हैं डिकम्पोज होने में सॉयल में। ओके, और बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स कहते हैं, दे डू नॉट पोज अ वेरी सीरियस चैलेंज इन टू द इन्वायरमेंट, वाइल द नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स, दीज पॉल्यूटेंट्स पोज अ सीरियस चेंज टू द इन्वायरमेंट बिकॉज दे डू नॉट डिकम्पोज इन टू द सॉइल। बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स में कोई ज़्यादा इन्वायरमेंट में चेंज नहीं आता है, बट जो नॉन बायोडिग्रेडेबल चेंज होते हैं उसमें ज़्यादा, जो नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स होते हैं उनमें वो जब सॉइल में डिकम्पोज होते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा चेंज आ जाता है। ओके, मीन्स ऑब्वियसली द पॉल्यूशन विल बी एनहेंस, बढ़ेगा, है ना, पॉल्यूशन तो बढ़ेगा। थर्ड एग्जाम्पल देख लेते हैं बायोडिग्रेडेबल के, जो कि डिग्रेड हो, जो कि पेपर है, एक्सेल है। ओके, एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल मेटल कैंस, प्लास्टिक प्रोडक्ट्स, जो एज आई टोल्ड यू दैट बायोडिग्रेडेबल विच कैन बी डिकम्पोज इन टू द सॉइल, नॉन बायोडिग्रेडेबल विच कांट, विच कैन नॉट डिकम्पोज इन टू द सॉइल। ओके, फॉर द सेंचुरीज तक वो डिकम्पोज नहीं होते हैं बायोडिग्रेडेबल। ओके, सो दिस नॉन बायोडिग्रेडेबल इज मच मोर फैटल दैट दिस बायोडिग्रेडेबल। ओके, इट इज मैंडेटरी, मेक श्योर यू लर्न इट। ओके, नाउ द काइंड्स ऑफ पॉल्यूशन। काइंड्स मीन्स क्लासिफिकेशन ऑफ पॉल्यूशंस। ओके, पॉल्यूशंस को कौन कौन सी कैटेगरी में क्लासीफाई किया गया है, तो इसकी हम पढ़ेंगे यहाँ पे 5 types की, या 1, 2, 3, 4, 1, 5, 5 types की क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे उसका, पॉल्यूशन का। द फर्स्ट वन इज एयर पॉल्यूशन। ओके, नेक्स्ट इज वाटर पॉल्यूशन, थर्ड इज सॉइल पॉल्यूशन, फोर्थ इज नॉइस पॉल्यूशन, फिफ्थ इज रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन, इजंट इट। सो सारी पॉल्यूशन ये मैंडेटरी हैं। ओके, सो इफ यू वॉन्ट यू कैन लर्न दैम, ऑब्वियसली यू नीड टू लर्न इफ, ओके, यू नीड टू लर्न दैम। नाउ वॉट इज एयर पॉल्यूशन, एक्सेसिव कंसंट्रेशन ऑफ फॉरेन पार्टिकल्स ऑफ सब्सटेंस इन टू द एयर विच एडवर्सली इफेक्ट द एटमोसफेयर इज नोन एज एयर पॉल्यूशन। मीन्स जो फॉरेन पार्टिकल्स से, ये मतलब नहीं कि वो फॉरेन के हैं, इट इज़ नॉट लाइक दैट, विदेशी नहीं है वो। फॉरेन का मतलब है बाहरी पार्टिकल्स। बाहरी पार्टिकल्स मतलब लाइक सपोज एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, हम एक मेंबर की तरह रहते हैं, है ना, हमारे फैमिली मेंबर्स, जब कोई बाहर का गेस्ट आता है जो हम नहीं जानते, तो वो एक फॉरेन गेस्ट हो गया, है ना, वो हमारा तो ही ना है, वो परमानेंट रहने तो ही ना है हमारे घर में, वो कुछ दिनों के लिए आया, तो वो फॉरेन गेस्ट हुआ। ओके, बाहर का गेस्ट हुआ। सो दिस इज ओके, सो एक्सेसिव कंसंट्रेशन ऑफ फॉरेन पार्टिकल्स और सब्सटेंस इन टू द एयर, एयर में कोई फॉरेन पार्टिकल्स का मिक्स होना। ओके,
विच एडवर्सली इफेक्ट द एटमोसफियर इज नोन एज पॉल्यूशन, जो कि एटमोसफियर को इफेक्ट करे, ओके, नुकसान पहुँचाए, कोई फ़ायदा पहुँचाएगा तो वो तो पॉल्यूशन होगा नहीं, ऑब्वियसली जो नुकसान पहुँचाए वो ही पॉल्यूशन होगा. मीन्स एयर पार्टिकल्स में कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स का एंटर होना जो कि हमारे इन्वायरमेंट के लिए हार्मफुल है, दैट इज एयर पॉल्यूशन. ओके, समझ आया? थ्री टाइप्स के एयर पॉल्यूशंस होते हैं, नेचुरल पॉल्यूशन, नेचुरल पॉल्यूटेंट्स. थ्री टाइप्स के एयर पॉल्यूटेंट्स होते हैं. ओके, नेचुरल पॉल्यूटेंट्स जैसे कि पॉलन ग्रेन्स हो गया, बैक्टीरिया हो गया, ये नेचुरली होते हैं, है ना. दिस इज मेड बाई गॉड. ओके, नेचर के थ्रू बनाए गए हैं ये. नेक्स्ट इज सस्पेंडेड पार्टिकल्स इन एयर, जैसे इन एयर सच एज फॉग हो गया, फ्यूम्स हो गया, हेज हो गया, डस्ट हो गया, मिस्ट हो गया, ये सब सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं, एरोसोल्स. ओके, एंड नेक्स्ट इज वेरियस गैसेस सच एज कार्बन मोनोऑक्साइड. कुछ गैसेस होती हैं जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड, ओके, सल्फर डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन सल्फाइड. ओके, जब ये रिलीज होती हैं एटमोसफियर में वेरियस इंडस्ट्रीज से, जैसे मैंने अभी बताया इंडस्ट्रीज से SO2, H2O, ये सब SO2 जा रही है. ओके, H2O में मिलता है, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड है वो वाटर में मिलता है तो क्या बनाता है, H2SO4. ओके, क्या बनाता है, सल्फर डाइऑक्साइड. ठीक है, तो जो कि हार्मफुल है हमारे अर्थ के लिए, हमारे क्रॉप्स के लिए. ठीक है, तो ये कुछ वेयर आई वॉज, या कुछ बैरिस गैसेस में मिक्स होके क्या होता है, एटमोसफेयर को हार्म पहुँचाता है. ओके, स्मोक इज फॉर्म एज अ रिजल्ट ऑफ एयर पॉल्यूशन. स्मोक फॉर्म होता है एयर पॉल्यूशन में. ओके, नेक्स्ट इज स्मोक इज एन एयर पॉल्यूटेंट विच इज़ द मिक्सचर ऑफ फॉग स्मोक एंड डस्ट पार्टिकल्स. स्मोक क्या होता है, SMOK. ओके, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट SMOKE, आई एम टॉकिंग अबाउट SMOG, स्मोक. ओके, SMOG, स्मोक क्या है, स्मोक क्या है, मिक्सचर है किसका, स्मोक का, डस्ट पार्टिकल्स का और फॉग का, इन तीनों का मिक्सचर. ओके, मतलब फॉग जो मिस्ट होता है, फॉग, ओके, उसका, स्मोक तो आप जानते हैं धुआं होता है, एंड डस्ट पार्टिकल, इन तीनों का मिक्सचर हमारा स्मोक बनता है, SMOG. ओके, डोंट कन्फ्यूज अमंग द प्रोनाउंसिएशन एंड स्पेलिंग, इजंट इट. सो इस किस किस चीज़ से हमारा स्मोक बनता है, फॉग से, स्मोक से, डस्ट पार्टिकल से हमारा स्मोक बनता है, SMOG. ओके, इट इज़ फॉर्म्ड इन एरियाज विच हैव लार्ज कंसंट्रेशन ऑफ इंडस्ट्रीज. वो ये स्मोक जो होता है वो कौन सी एरियाज बनता है, जहाँ पे बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं, जैसे मुंबई हो गया, बड़ी बड़ी जो सिटीज़ होती हैं उसमें बहुत सारी इंडस्ट्रीज हुई ना, तो वहाँ बनता है ये. ठीक है, हैवी ऑटोमोबाइल ट्रैफिक है जहाँ पे, और ऑल्सो रिजल्ट इन मीन्स जहाँ पे ऑटोमोबाइल्स होते हैं वो भी स्मोक का एक स्मोक फॉर्म करता है. ओके, नेक्स्ट इज वाटर पॉल्यूशन. ओके, व्हाट इज वाटर पॉल्यूशन, अकॉर्डिंग टू द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन एनी फॉरेन मैटर आइदर नेचुरल और अदर सोर्स विद कंटेमिनेटेड और पॉल्यूट द वाटर और द वाटर सप्लाई मेकिंग इट. मीन्स WHO ने कहा है कि कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स हो, चाहे वो कोई सा भी हो, नेचुरल मतलब गॉड मेड, ओके, चाहे वो मैन मेड हो, ओके, कोई सा भी हो सोर्स, अगर वाटर में मिक्स होता है तो वाटर को इम्प्योर करता है, पॉल्यूर कर देता है. ठीक है, इससे हमारा वाटर पॉल्यूशन फॉर्म होता है. ओके, एंड और द सप्लाई मेकिंग इट हार्मफुल फॉर ह्यूमन एंड एक्वेटिक लाइफ इज टर्म वाटर पॉल्यूशन. और इसकी सप्लाई ह्यूमन और एनिमल कंजप्शन के लिए बहुत हार्मफुल होगी. अगर इफ़ अ ह्यूमन और एनी ऑर्गेनिज्म कंज्यूम पॉल्यूर वाटर, ओके, सो ऑब्वियसली ही और शी गोइंग टू बी डाई. ओके, सो दिस इज वाटर पॉल्यूशन. ओके, वाटर पॉल्यूशन क्या है, एनी नेचुरल और मैन मेड सब्सटेंस व्हेन इट मिक्स विद वाटर, ओके, इट पॉल्यूट द वाटर, इट विल फॉर्म वाटर पॉल्यूशन विच इज़ हार्मफुल फॉर ह्यूमन्स एंड एनिमल्स एज वेल. ठीक है, वेरियस टाइप्स के वाटर पॉल्यूटेंट्स हैं, जैसे कि बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट्स हो गए, जैसे वायरस हो गए, प्रोटोजोआ हो गए, फंगस हो गए, बैक्टीरिया, ये सब बायोलॉजिकल है, एज द नेम इंडिकेटिंग द बायोलॉजिकल. तो कहाँ से, बायोलॉजी से आए. ओके, बायोलॉजी मतलब हमारे जो उतनी भी मतलब जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं वो सब. ओके, ऑर्गेनिक केमिकल
एजेंट जैसे कि हो गया गैसोलीन हो गया, पेस्टिसाइड्स हो गया, इंसेक्टिसाइड्स हो गया, ऑयल हो गया, ओके ये सब हमारे ऑर्गेनिक केमिकल एजेंट्स हैं। नेक्स्ट इनऑर्गेनिक केमिकल एजेंट्स जैसे एसिड हो गया, नाइट्रिक हो गया, नाइट्रेट्स हो गया, फॉस्फेट्स हो गया, सॉल्ट्स हो गया, ओके फिजिकल पॉल्यूटेंट्स होता है, सस्पेंडेड होता है, सॉलिड होता है, पार्टिकल्स होता है, हीट। नाउ यहाँ पे क्वेश्चन आता है इनऑर्गेनिक केमिकल एजेंट्स में सॉल्ट्स बताए गए, सॉल्ट के पॉल्यूशन है ना, तो इसे हम कैसे कर सकते हैं। देखो जब भी आप एक व्हीकल में वाटर रखेंगे, वाटर और उसमें थोड़ा सॉल्ट मिक्स करेंगे है ना, और उसमें अगर आपने दो तार को, दो टर्मिनल को आपने डाला तो करंट आने लगेगा। करंट क्यों आएगा? क्योंकि वो बैड गुड कंडक्टर ऑफ हीट हो गया है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हो गया है। मतलब गुड करंट तब आएगा जब वो, जब तक कोई भी इम्प्योरिटी उसमें मिक्स नहीं हो जाती तब तक उसमें करंट आएगा ना, तभी तो करंट आता है जब कोई इम्प्योरिटीज़ होती है उसमें, तभी तो होता है करंट। किसी प्योर वाटर में, डिस्टिल्ड वाटर में करंट आ सकता है? नहीं आएगा। ओके टैप वाटर में करंट आएगा बिकॉज इट इज़ इम्प्योर वाटर। तो इसका मतलब हम क्या इससे कर सकते हैं कि ये जो सॉल्ट होता है वो इम्प्योर होता है। ओके इससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं। ओके नेक्स्ट इज सॉइल पॉल्यूशन। नाउ व्हाट इज सॉइल पॉल्यूशन? ओके नाउ वी आर गोइंग टू सी सॉइल पॉल्यूशन, इजंट इट? मीन्स कोई भी ऐसी सॉइल पॉल्यूशन क्या होता है, एक बार मैं समझा देता हूँ हिंदी में। कोई भी मतलब अनडिजायरेबल मटेरियल जो कि सॉइल में मिक्स है, ओके जो कि सॉइल को पॉल्यूर कर रहा है, उसे नष्ट कर रहा है, उसे र्यून कर रहा है, तो वो सॉइल पॉल्यूशन हो गया है ना। सो अ चेंज और अल्टरनेशन इन द नेचुरल फिजिकल केमिकल एंड बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज एंड कंडीशन ऑफ सॉइल बिकॉज ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज विच रिजल्ट इन द डिग्रेडेशन ऑफ द क्वालिटी एंड प्रोडक्टिविटी ऑफ द सॉइल इज नोन एज सॉइल पॉल्यूशन। मीन्स ह्यूमन के किसी भी ह्यूमन की किसी भी एक्टिविटी से सॉइल का पॉल्यूर होना, ओके मीन्स किसी सपोज सॉइल में आप केमिकल्स को मिक्स करते हो फॉर द फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स, हर्बिसाइड्स, दिस ऑल द थिंग्स, ओके तो उससे क्या हो रहा है? सॉइल ऑब्वियसली सॉइल, साथ ही वाटर भी पॉल्यूर हो रहा है। वाटर क्यों? क्योंकि रेन होती है, रेन से नीचे वाटर आता है, वाटर में वाटर क्रॉप्स पे भी गिरता है, तो उससे वाटर भी पॉल्यूर हो रहा है जो कि बाद में कहाँ चला जाता है? वाटर बॉडीज़ में चला जाता है वाटर, जिससे वाटर बॉडीज़ भी पॉल्यूर हो रही हैं। साथ ही जो हमारा पेस्टिसाइड, इससे पेस्टिसाइड वगैरह से हमारी सॉइल है वो भी पॉल्यूर हो रही है, जिससे हमारी सॉइल की प्रोडक्टिविटी भी डिक्रीज हो रही है, ठीक है, उसकी प्रोडक्टिविटी भी डिक्रीज हो रही है। ओके तो सॉइल पॉल्यूशन क्या है? सॉइल पॉल्यूशन वही है सॉइल में किसी भी अनडिजायरेबल चेंज होना, अनडिजायरेबल सब्सटेंस का चला जाना इज नोन एज सॉइल पॉल्यूशन, ठीक है। सो इससे हमारी सॉइल की क्वालिटी, ओके टुडेज ट्रैफिक इज टू मच सॉरी, सो इससे जो सॉइल है उसकी प्रोडक्टिविटी, उसकी क्वालिटी सब खराब हो रही है, तो वो हमारा सॉइल पॉल्यूशन हो गया। वेरियस काइंड्स के सॉइल पॉल्यूटेंट्स, हम पॉल्यूशंस की बात नहीं कर रहे, नीचे पॉल्यूटेंट्स लिखे हैं, देखिए पॉल्यूटेंट्स ही लिखे हैं, ठीक है। वेरियस काइंड्स के सॉइल पॉल्यूटेंट्स क्या हैं? ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स की बात करें तो ये जैसे एनिमल और ह्यूमन एक्सक्रीटा हो गया, ओके एक्सक्रीटा तो आप समझते हैं ना, जो बात का वेस्ट फूड होता है, इजंट इट? पूप, ओके सो एक्सक्रीटा हो गया है ना, वेस्ट फूड आइटम हो गया, और कोई भी वेस्ट फूड इंडस्ट्रीज का कोई भी वेस्ट वो हो गया, सब सॉइल पॉल्यूशन के पॉल्यूटेंट्स हैं ये सब, इन सब से सॉइल पॉल्यूशन होता है। इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स क्या हो गया? मेटेलिक वेस्ट हो गया, केमिकल फर्टिलाइजर्स हो गया, ओके ऑयल हो गया, हैवी मेटल्स हो गए, ये सब इनऑर्गेनिक वेस्ट हैं, ओके जो कि सॉइल को पॉल्यूर कर रहे हैं, पॉल्यूट करते हैं, ओके एज दिस वेस्ट डू नॉट डिग्रेड क्विकली दे डिक्रीज द क्वालिटी ऑफ एंड प्रोडक्टिविटी ऑफ द सॉइल, क्योंकि ये मेटल्स वगैरह होते हैं ये सब जल्दी डिग्रेड नहीं होते हैं, जल्दी ख़त्म नहीं होते हैं, इससे ये क्या हो रहा है, इससे हमारी क्वालिटी होती है जो सॉइल की क्वालिटी को ये ख़राब कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस, ओके रेडियो एक्टिव सब्सटेंस ये तो बहुत टॉक्सिक होते हैं सच्ची में, दीज आर एक्सट्रीमली टॉक्सिक, ओके दे हैव लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट, बहुत लंबे समय तक इनका इफेक्ट रहता है, ओके सॉइल पर, तो रेडियो एक्टिव बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होते हैं, ओके तो समझ आया सॉइल पॉल्यूशन। सो नेक्स्ट है हमारा नॉइस पॉल्यूशन, ओके साउंड पॉल्यूशन और नॉइस पॉल्यूशन एनीथिंग। सो अनडिजायरेबल और अनवॉन्टेड लाउड नॉइज विच कॉज स्ट्रेस एंड इरीटेशन कैन बी टर्म एज नॉइस पॉल्यूशन। मीन्स कोई भी
और जैसे कि आप अभी देख सकते हैं मेरे कानों में ये जो नॉइज़ आ रही है, ट्रैफिक की नॉइज़ आ रही है, ओके, ये मुझे इरिटेट कर रही है, ओके, एनेक्जिटी कर रही है मेरे अंदर, ओके, इरिटेशन प्रोड्यूस कर रही है, तो मेरा डिस्ट्रैक्ट हो रहा है माइंड इससे, ओके. सो कोई भी अनवांटेड लाउड नॉइज जो कि स्ट्रेस को क्रिएट करे, ओके ओके, सपोज यू आर स्लीपिंग, ओके, एग्जाम्पल अच्छे से देता हूँ मैं. सपोज यू आर स्लीपिंग एंड योर ब्रदर एंड सिस्टर केम रैपिडली एंड शाउट आउट ऑन योर ईयर, ओके, लाउडली, ओके, सो यू रैपिडली वोक अप सडनली, ओके, यू रैपिडली एंड रैंडमली वोक अप, ओके, एंड यू विल फील वेरी मच इरिटेटेड, ऑब्वियसली ना. तो ये जो साउंड, एक एक्यूरेट साउंड हो तो कोई बात नहीं, तो अच्छा लगता है. एक्सेस साउंड हो, इन एक्सेस वे इज द साउंड इज प्रोड्यूसिंग, सो इट विल वेरी मच इरिटेटिंग, ओके. तो मेन सोर्स क्या है साउंड पॉल्यूशन के, सॉरी नॉट नॉइस पॉल्यूशन के और साउंड पॉल्यूशन के मेन सोर्स क्या है? मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट. ट्रांसपोर्ट इज द मेन एंड मैंडेटरी, बहुत जरूरी, सॉरी मेन, इट इज द मेन, इट इज द मेन सोर्स ऑफ नॉइस पॉल्यूशन, ट्रांसपोर्ट, ओके. जैसे कि आप अभी मेरे शायद आप नॉइस सुन सकते हैं ट्रांसपोर्ट की. आई एम living near to the road, okay, that's why it is coming and it interrupt me too much, it create interruption, okay. So means of transport ke means jo ki irritate karte hain, use of loud speakers hai na, industrial sectors and celebration of festivals and wedding ceremonies, okay, means like in any wedding ceremony if you bent, okay, so there are lots of crackers, ओके, क्रैकर्स बजाते हैं, दे शूट ऑफ विद द गन्स, ओके, दे शूट विद द गन्स एज वेल, सो इट विल क्रिएट सो मच डिस्ट्रैक्शन एंड इट कैन प्रोड्यूस आवर ईयर ड्रम, इट कैन प्रोड्यूस सम डिजीजेज एज वेल, लाइक ईयर ड्रम मीन्स आपको कम सुनाई देने लगेगा, है ना, ईयर ड्रम्स में प्रॉब्लम्स आ जाएगी. तो ये नॉइस पॉल्यूशन के कुछ इफेक्ट हैं. सो इसके नॉइस पॉल्यूशन के कुछ सीरियस इफेक्ट हमारे ह्यूमन बॉडी पे क्या होता है, ह्यूमन की हेल्थ पे. इट मे कॉज इम्पेयरमेंट ऑफ हेयरिंग एंड कैन कॉज स्लीप डिस्टर्बशन, मीन्स इट कैन रियून योर हेयरिंग पावर, ओके, आपकी हेयरिंग पावर को रियून कर सकता है ये, और आपके स्लीप डिस्टर्ब कर सकता है, आपकी स्लीप को डिस्टर्ब, एज आई गिव यू द एग्जाम्पल of sleeping, okay. So people who are frequently subjected to a high level of noise pollution may suffer from hypertension, depression and panic attack, okay. Means अगर आप रोज high amount में sound को सुनते हैं तो इससे आपको panic हो सकते हैं, you can get panic, you can get hypertension, okay, hypertension हो सकती है, आप depression में भी जा सकते हैं, okay. And it can lead to the abnormal increase of heartbeat and heart palpitation, ओके, हार्ट रेट को बढ़ा देता है, इट एनहेंसेस द हार्ट रेट एज वेल, ओके, जो कि हार्मफुल है आपके लिए, ओके, और ये इट कैन ऑल्सो कॉज माइग्रेन हेडेक, नोजिया एंड डिजीनेस, ये आपको माइग्रेन हेडेक भी दे सकता है. नोजिया मीन्स यू कैन से लाइक वेरी मच इरिटेटिंग, वॉमिटिंग सी है ना थोड़ा सा, और डिजीनेस भी हो सकता है. तो कई सारी इससे डिजीज होती हैं, ओके. नाउ लास्ट इज रेडियो एक्टिव पॉल्यूशंस, ओके. नाउ दिस इज द लास्ट टॉपिक ऑफ आवर चैप्टर, पॉल्यूशन एंड इट्स टाइप्स, रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन. नाउ व्हाट इज रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन? रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का एटमॉस्फेयर में रिलीज होना, जैसे वाटर, सॉइल, मेनली बिकॉज ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज एज वेल, सो ये सब हमारे रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन होता है, ओके. मीन्स रेडियो एक्टिव सब्सटेंस जो होते हैं इनका एटमॉस्फेयर में रिलीज होना, किसके थ्रू? थ्रू ह्यूमन एक्टिविटीज़, ओके, मेनली तो ह्यूमन एक्टिविटीज़ के थ्रू होता है, ओके. इट इज़ नोन एज रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन. रेडियो एक्टिव वेस्ट इज द मोस्ट डेंजरस पॉल्यूटेंट्स ऑन द अर्थ एज इट इज़ नॉट ईजी टू सेफली डिस्पोज. एज आई टोल्ड यू बिफोर, अभी पहले भी आया है कि ये सबसे ज़्यादा फैटल, सबसे ज़्यादा डेंजरस पॉल्यूटेंट है अर्थ में, जो कि सेफली डिस्पोज नहीं हो सकता, ओके. दिस वेस्ट रिमेन्स इन द एनवायरमेंट फॉर अ लॉन्ग पीरियड, फॉर अ लॉन्ग कपल ऑफ टाइम इट रिमेन्स दिस
small particles of these pollution, radioactive pollution, will remain into the environment for a long couple of time. Okay, any leakage in a nuclear plant may threaten the survival of humans living in the nearby area. Means कोई भी न्यूक्लियर प्लांट में लीकेज आपको मतलब ह्यूमन लाइफ को रिन कर सकता है. ओके, इट कैन डिस्टर्ब डिजास्ट्रस इफेक्ट ऑन प्लांट्स एनिमल्स एंड सॉइल. इसके बहुत ज़्यादा खतरनाक इफेक्ट होते हैं किस पर, सॉइल पर, प्लांट्स पर, एनिमल्स पर, ह्यूमंस पर भी. ओके, एनवायरमेंटल रेडिएशन टू टाइप्स में डिवाइड किए गए हैं, नेचुरल और मैन मेड. नेचुरल कैसे होता है? नेचुरल मीन्स कॉस्मिक रेडिएशन फ्रॉम आउटर सरफेस रीचिंग द सरफेस ऑफ इंडिया. ओके, मीन्स कॉस्मिक रेडिएशन फ्रॉम आउटर स्पेस रीचिंग द सरफेस ऑफ अर्थ एंड टेरेस्ट्रियल रेडिएशन इन एमिशन फ्रॉम नेचुरल आइसोटोप्स फ्रॉम द अर्थ सरफेस. दिस इज द नेचुरल रेडिएशन जो नेचुरली अकर हो. ओके, and what is the man-made radiation? It can be originate from the process of making nuclear weapons like bomb, okay, like rockets and all these, okay, जो wars में हमें use होते हैं. okay, बहुत सारे weapons हमारे nuclear weapons जो कि man-made होते हैं वो सब भी बहुत ज़्यादा fatal होते हैं. okay, unsafe disposal of radioactive based resultant pollution. okay, unsafe disposal of radioactive is the waste result in pollution. Radioactive pollution not only result in environment pollution but also has an adverse impact on human health. ये ना ही सिर्फ environment को ruin करता है but human health पे भी इसका बहुत impact पड़ता है. okay, as you can see the Hiroshima. okay, कहाँ पे है ये? Japan, I think, yeah, Japan में है Hiroshima. so इसका आज भी effect है. ये DNA को रीयून कर सकता है ना? इट कैन रीयून द ह्यूमन DNA एज वेल. ओके, एंड क्रिएट अ कैंसर एज वेल. और हिरोशिमा में तो इसका बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ा ही है, एज यू हियर द न्यूज़ ऑफ हिरोशिमा विच इज़ इन जापान. ओके, तो कब हुआ था ये? सेकेंड वर्ल्ड वॉर के थ्रू. ओके, हिरोशिमा एक और था, नागासाकी आई थिंक, या ये दोनों थे. ओके, तो ये वर्ल्ड वॉर के सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हुआ था. ओके, इसमें लार्ज स्केल में डिसएडवांटेज हुआ था शॉर्ट टाइम में, बट इट कैन ऑल्सो हार्म ह्यूमन हेल्थ एज वेल. ओके, मीन्स ये हुआ तो बहुत कम समय के लिए था ये वर्ल्ड वॉर, पर आज भी सेंचुरीज तक इसमें आज भी इफेक्ट रहता है. हिरोशिमा और नागासाकी में आज भी उस न्यूक्लियर इफेक्ट रहता है. आज भी जो एटॉमिक एक्सप्लोजन हुआ है उसका आज भी इफेक्ट है हिरोशिमा में. ओके, सो दिस इज नेचुरल रेडिएशन. ओके, नेचुरल रेडिएशन होता है, और मैनमेड जो मैन के थ्रू बनाया जाता है. ओके, मीन्स इट इज़ अनसेफ डिस्पोजल ऑफ रेडियो एक्टिव वेस्ट रिजल्ट इन पॉल्यूशन. ये अनसेफ होता है. रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन नॉट ओनली रिजल्ट इन एनवायरमेंटल पॉल्यूशन बट ऑल्सो हैज़ एन एडवर्स इम्पैक्ट ऑन ह्यूमन हेल्थ. ये ना ही सिर्फ एनवायरमेंट को रिन करता है बट ह्यूमन हेल्थ पे भी इम्पैक्ट डालता है. ओके, और प्लांट पर भी, एनिमल लाइफ, इन सब पर इफेक्ट डालता है. ओके, इसका इम्पैक्ट कहाँ कहाँ होता है? ह्यूमन हेल्थ पे, एनवायरमेंट पे, ओके, प्लांट्स पे, एनिमल्स पे, इन सब पे इनका इम्पैक्ट होता है. ओके, ऐसा ही एक केस हुआ था चेर्नोबिल रशिया में. इसमें एक गैस का लीकेज होने लगा था 26 अप्रैल में 1986 में. तो इससे कई सारे लोगों की डेथ हो गई थी. इससे ना ही सिर्फ लोगों की डेथ होती है बट प्लांट और एनिमल्स भी इससे इफेक्ट हुए थे उस रीजन में. कहाँ? रशिया की बातें. मेक श्योर दिस इज़ वेरी मैंडेटरी. हियर यू कैन सी द लीकेज ऑफ गैस फ्रॉम द कैर्नोबाइल से, जो कि रशिया में है, उससे एटमिक रिसेक्टर है, उससे गैस का लीकेज होने लगा था उस एटमिक रिसेक्टर से इन 26 अप्रैल 1986 में. इससे एनिमल्स, ह्यूमंस, प्लांट्स सबकी डेथ हो गई थी उस रीजन में जहाँ ये गिरा था. तो इट इज़ मैंडेटरी लाइन, यू कैन लर्न इट. ओके, अगर कोई क्वेश्चन आता है कि कोई भी ऐसा, मतलब बताओ जहाँ पे ऐसा डिजास्टर हुआ है. ओके, नेम दैट दैट प्लेस, तो यू कैन राइट दिस लाइन एज वेल. ओके, सो दिस इज़ द चैप्टर पॉल्यूशन. ओके, सो आई होप आपको समझ आया हो.
So yeah, that's it for today. So yeah, if you love it, don't forget to give it a big thumbs up and subscribe my channel if you didn't do it yet. Okay, and yeah, so एक बार फिर से दोबारा आपने ये चैप्टर पढ़ना है. ओके, और प्लीज़ लाइक माई वीडियो. ओके, एंड सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस. ओके, नॉइस पॉल्यूशन, सॉरी फॉर द नॉइस पॉल्यूशन, क्योंकि आई लिव नियर टू द रोड, सो बिकॉज ऑफ इट देयर इज सो मच डिस्ट्रैक्शन. ओके, एंड इंटरप्शन एज वेल. ओके, सो दैट्स इट फॉर टुडे. बाय बाय, स्टे ट्यून्ड फॉर मोर वीडियोज़. ओके.